दोस्तों क्या आप जानते हैं बजीज पैरेट जब अंडे देता है उसका इंक्यूबेशन पीरियड 21 डेज का होता है। 21 डेज के अंदर बजी का जो बच्चे होते हैं वो अंडों में से बाहर आना स्टार्ट हो जाते हैं। दोस्तों अंडे से निकलने के बाद पूरे 30 दिन यानी कि 30 डेज लगते हैं बजी के पूरे फैदर आने में। फैदर आने के बाद 10 दिन और लगते हैं उनको सेल्फ होने में, यानी कि पूरा 40 दिन का सफ़र होता है अंडे से लेके सेल्फ होने तक का। दोस्तों सेल्फ होने के बाद आप बच्चे को उसके पेरेंट्स से अलग भी कर सकते हैं, और अगर आपको वो बच्चे सेल करने हैं तो आप 40 दिन के बच्चे को सेल भी कर सकते हैं।